नए साल के साथ साथ सर्दियों का मौसम भी आ चुका है। बढ़ती ठंड में सेहत का खास ख्याल रखने की जरूरत होती है, क्योंकि ठंड के मौसम में हमारी बॉडी का टेम्परेचर भी नॉर्मल टेम्परेचर के मुकाबले कम हो जाता है, जिससे हम कई बीमारियों की चपेट में आ सकते हैं। ऐसे में आप अपने भोजन में कुछ चीजों को शामिल कर बढ़ती ठंड में भी सेहत दुरुस्त रख सकते हैं। आयुर्वेद के मुताबिक सर्दी के मौसम में भोजन पकाने में बड़ी इलायची, दालचीनी, तेज पत्ता, अजवाइन, जीरा, मेथी दाना, अदरक जैसे मसालों को जरूर शामिल करना चाहिए। यह हमें मौसमी बीमारियों से बचाए रखते हैं और शरीर में गर्माहट देने का काम भी करते हैं। सर्दियों में गुड़ जरूर खाना चाहिए। गर्म तासीर होने के कारण यह सर्दी के मौसम में खांसी जुकाम से राहत देता है। इसके साथ ही शरीर पर पड़ने वाली सर्दी के असर को भी यह कम करता है। इसमें आयरन, फास्फोरस, जिंक, सेलेनियम, पोटेशियम और एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं, जो रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ाने के साथ साथ बीमार होने से रोकते हैं। इसके अलावा गुड़ खाने से एसिडिटी से भी छुटकारा मिलता है, खून की कमी दूर होती है, ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। ठंड में बहुत सारी सब्जियां उगती हैं। फलों और सब्जियों को अपनी डाइट में जरूर शामिल रखना चाहिए। इससे हमारे शरीर में विटामिन और मिनरल्स की कमी पूरी होती है। सर्दी के मौसम में सब्जियां जैसे कि पालक, मटर, गोभी, मूली, गाजर, शलजम आदि बहुत ही सब्जियां इस मौसम में आप खा सकते हैं। इससे आपकी सेहत पर ठंड का दुष्प्रभाव नहीं होगा। सर्दियों में तुलसी का काढ़ा जरूर पिए। तुलसी के पत्ते, काली मिर्च, दालचीनी, बड़ी इलायची और गुड़ मिलाकर काढ़ा तैयार कीजिए और पीजिए, फिर देखिए मजा। तुलसी के इस काढ़े को सर्दी के दिनों में रोजाना ले सकते हैं। तुलसी का काढ़ा आपको कई बीमारियों से बचाने में मदद करता है। तुलसी का यह काढ़ा आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है, जिससे आप सर्दी, जुकाम और ठंड से होने वाले बीमारियों से बचे रहेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको सर्दी के मौसम में क्या खाना चाहिए ये तो पता चल ही गया होगा। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों और फैमिली के साथ। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ऑन जरूर कर दीजिए।